जहाँ लोग कुत्ते बिल्ली पालते हैं वही मंगोलिया के लोग पालते हैं गोल्डन ईगल। दरअसल ये एक मंगोलिया का ट्रेडिशन है जिसे ईगल हंटिंग ट्रेडिशन कहते हैं। ये ट्रेडिशन 1000 साल पुराना है। कजाक नोमैड्स मंगोलिया के माउंटेन्स में इसे आज भी फॉलो करते हैं। ये लोग गोल्डन ईगल्स को ट्रेन करते हैं और उससे वुल्फ, फॉक्स और रैबिट्स तक पकड़ लेते हैं। ईगल्स और उनके हंटर्स के बीच एक इमोशनल बॉन्ड होता है। इस हंटिंग में सिर्फ फीमेल ईगल्स को ट्रेन किया जाता है क्योंकि वे काफी पावरफुल और लॉयल होती है। ये ट्रेनिंग इतनी इंटेंस होती है कि ईगल हंटर बनने में सालों लग जाते हैं। ईगल्स का यूज सिर्फ शिकार तक नहीं बल्कि उनके हेल्प से ये लोग अपना कल्चर और आइडेंटिटी जिंदा रखते हैं। ये फेस्टिवल हर साल होता है जहाँ हंटर्स अपने ट्रेन ईगल के साथ कंपटीशन करते हैं। एक ट्रेंड ईगल सिर्फ 10 साल तक साथ रहता है और उसके बाद उसे खुशी खुशी आजाद कर दिया जाता है।